bounds. तो हेलो गाइस यार, अस्सलाम वालेकुम। तो यार आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यार मैं तुम्हें एक चीज़ बताऊंगा कि यार बहुत अच्छी एप्लीकेशन है यार, जिससे तुम बहुत अच्छे वॉलपेपर्स डाउनलोड कर सकते हो। तो चलो यार स्टार्ट करते हैं। तो यार सबसे पहले तुम गूगल प्ले स्टोर पे चले जाओ। ये तुम्हें गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगी। तो यार गूगल प्ले स्टोर पे आने के बाद यहाँ तुम्हें सर्च करना है ज़ेज। तो ये रहा यार ये एप्लीकेशन। तो यार ये मैंने पहले से ही डाउनलोड किया हुआ है, तुम लोग डाउनलोड कर। तो यार ज़ेज एप्लीकेशन मैंने पहले से ही डाउनलोड की हुई थी। मैंने तुम्हें बताया था कि गूगल प्ले पे मिल जाएगी, दिखाया भी था। तो यार ये ओपन करते हैं ऐसे। ये ओपन हो रही है, इसे लोडिंग होती है यार। इसके लिए तुम्हें चाहिए नेट चला हुआ होना चाहिए यार, वरना ये नहीं चलती है। यहाँ पे तुम्हें बहुत सारे वॉलपेपर मिलेंगे। ये रे चेक दीस। तो यार यहाँ पे ये वाला वॉलपेपर चेक करते हैं। ये इतने सारे वॉलपेपर तुम्हें मिलेंगे, बड़े अच्छे। और यहाँ इमरान खान का भी वॉलपेपर है और पाकिस्तान के झंडे का भी वॉलपेपर है यार। बहुत अच्छे वॉलपेपर्स है यार। यहाँ से डाउनलोड, ये एप्लीकेशन ज़रूर डाउनलोड करना है यार। और यार यहाँ पे तुम्हें रिंगटोन्स वगैरह भी मिल जाएंगी, रिंगटोन्स ये रही। यार मैं एक रिंगटोन चला के दिखा देता हूँ। तो यार यहाँ पे तुम्हें विजेट्स भी मिल जाएंगे, क्लॉक के विजेट्स हैं यार। और भी अगर सर्च करोगे जो तुम्हें चाहिए वो भी मिल जाएंगे। ये हैं कि यार ये बहुत अच्छी हैं। तो और यार लाइव वॉलपेपर्स भी मिलेंगे, लाइव वॉलपेपर्स ये रे। वाइट क्लॉक और नेचर बैकग्राउंड्स, सनसेट, मैजिक टच वॉलपेपर, ये बहुत सारे वॉलपेपर्स हैं यहाँ। रेम्बो क्लॉक देख लेते हैं एक बार। ये इंस्टॉल करना पड़ेगा यार हमें, तो इसे हम छोड़ देते हैं। तो यार अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो यार लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और कमेंट करके बताना कैसी लगी। और यार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को दबा देना कि जब भी अगली वीडियो आए तो यार सबसे पहले देख लो यार। तो यार अल्लाह हाफिज़, अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। अल्लाह हाफिज़, अगली वीडियो में मिलेंगे।